नवाबों के शहर लखनऊ पहुंचकर हमने उठाई अपनी हिमालयन और हम निकल पड़े चटोरी गली की तरफ, जो कि वहाँ की एक स्ट्रीट फूड मार्केट है। वहाँ पर जाते हुए हमने रास्ते में काफ़ी सुंदर नज़ारा देखा, जो कि नदी के पास से निकलता है। काफ़ी अच्छी लाइटिंग थी। वहाँ पहुंचकर सबसे पहले हमने ये ट्राई की है आलू वाली चाट। पता नहीं क्या बोलते हैं, इस लड़के ने लगा के इसमें एक बड़ा सा आलू बना दिया, इसके छल्ले, और मेहनत से इसने घुमा के पूरा निकाल कर उसके बाद इसने इसको कर दिया कढ़ाई में फ्राई करने से पहले इसने लगाया इसमें एक लाल पीले रंग का मसाला लगाने के बाद इसने डाल दिया इसको कढ़ाई में डालने के बाद इसको छोड़ दिया पकने के लिए। पकने के बाद इसने डाला इसमें मेयोनीज़, जो कि मुझे पसंद नहीं है, मैंने इससे कर दिया मना। उसके बाद इसने इसमें थोड़ा सा डाला चाट मसाले के लिए मैंने बोल दिया डाल दें जितना डालना है अच्छे से। इसको खाने के बाद मन नहीं भरा, तो फिर हम पहुंच गए दूसरी चाट की दुकान पर, जो कि थी चाइनीज़ सुशी, लेकिन ये थी इंडियन सुशी। चाइनीज़ का डुप्लीकेट इंडियन सुशी, जो कि ये कुछ पारंपरिक तरीके से बनाई जाती है, हेल्दी फूड है। इसको अंकल ने कर दिया फ्राई, काट के इसको एक रोल सा था, उसको काट के अंकल ने इसको कर दिया फ्राई करने के बाद अंकल ने इसको निकाल कर कढ़ाई में से इसमें डाला मसाला डालने के बाद इसमें कर दिया अंकल ने 2 चटनी के साथ इसको सर्व, एक लाल रंग की चटनी, एक हरे रंग की चटनी। इसको खाने के बाद भाई हमारे निकल गए धुएं निकलने के कारण हमको ज़रूरत पड़ी कुछ मीठे की। तो इसको हमने टेस्ट करने के बाद हम सीधा पहुंच गए बिना कहीं रुके हुए फ्रूट आइसक्रीम की दुकान पर, जहां पर हमने ट्राई की ये फ्रूट आइसक्रीम, जो कि बर्फ़ जमी हुई थी पानी से, और इसमें थोड़ा थोड़ा फ्रूट मिला रखा था। देखने में तो ये अच्छी लग रही थी, खाने में भी टेस्टी थी, लेकिन भैया इसको खाने के बाद हमारे हो गए गले ख़राब। अगले दिन हमें लेनी पड़ी, जितने की आइसक्रीम नहीं थी उससे ज़्यादा की खानी पड़ी हमें दवाई। इसको खाने के बाद भी जब मन नहीं भरा, तो मैं पहुंच गया भाई ये द्रव्य की दुकान पर, जिसको कि मॉकटेल बोलते हैं। मैंने पिया ये नीले रंग का मॉकटेल। अब पैसे मैंने दे दिए थे इसके, तो भाई मेरे को इसकी झूठी तारीफ़ करनी पड़ी, नहीं तो ये दवाई से कम नहीं था। टेस्ट तो इसका ऐसा था जैसे कोई दवाई पी ली हो खांसी की, लेकिन फिर भी ओवरऑल एवरेज इसका टेस्ट था, बढ़िया ठंडा। असली मकसद था गले को ठंडा करना, वो इसने कर दिया अपना काम। तो ये हमने चटोरी गली में घूमने के बाद फिर हमारा एक लास्ट रह जाता था, क्योंकि हम बनारस गए हैं और बनारस में पान ना खाएं तो वो तो हो नहीं सकता। तो फिर हम पहुंच गए बनारसी पान की दुकान पर। यहाँ भैया ने पान सजा रखे थे पूरे अच्छे तरीके से, मीठे पान, चॉकलेट पान। तो हम दोनों ने एक एक पान लिया। मैंने खाया बनारसी मीठा पान, दूसरे साथी ने खाया चॉकलेट पान।